Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Today I'll discuss about a poem of class 10th, The Ball Poem, written by John Berryman. It's a poem of losing something, and when we lose something, on that time we grieve over that particular matter. This poem by John Berryman is about losing something that you love and learning to grow up. It is about a little boy who, for the first time in his young life, is learning what it is like to experience grief at the loss of much beloved person, his ball. To us, the loss of a ball is of minor consequence, and our reaction to it is to say, oh, there are other balls. But to a little boy, this is not so. A dime, another ball, is worthless. Money is external. It can't buy back our love, nor replace the things that we love, the things that really matter. So it's quite impossible for us. In this poem, the boy's ball personifies his young days and happy innocence. In this world, people will take balls just as they will take away our innocence and force us to grow up. And once we lose this innocence, we can never get it back. Balls will be lost always, little boy. And no one buys a ball back. This poem goes to show how all throughout our life, you will be forced to do things that you don't want to do. And you will lose or have to give up the things that you love. But despite this, you have to learn to stand up, to be strong, and to get on with your life. No matter how much it hurts inside, because that is the only way you will survive. You have to learn to accept, to let go, and not cling unto something that you can never have. Poet uses imagery when describing how the ball personifies the spirit of the boy's childish innocence. In the first five lines, we visualize how the spirit of this little boy, like the ball, is sinking into the dark water of the harbor. As it drifts further away, the boy learns to grow up, and that part of him that is linked to that ball grows up as well, until it is no longer a little boy. This poem consists of only one stanza. There is no rhyming, but the poet insists conveys his meaning through the rhyme, the tune, and he uses of words. In this way, we can learn the poem. Basically, what is the objectives of the poem? The main objectives to make the students learn about the loss of something they love. The loss of something they love. To make them learn to develop the ability to understand the difficult situation in their lives. To help them not to grieve, but to experience new things over the loss of something. And at the same time, help them to master with the problems of life. Because all of you know that in our life, a lot of problems will happen. But we have to overcome such type of problems so that we can go to our destination so smoothly.
So let's come to the poem. What is the boy now who has lost his ball? What is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over. There it is in the water. Here in this line, the poet asks his readers a question. He has seen a young boy's ball rolling away from him, bouncing happily on its way, and finally falling into the water. He asks his readers what the boy should do now that his ball is gone. So by this four line, this is a question asked by the poet to the readers, that what the boy should do when his ball fall into the water. This is not an ordinary ball. To us, it thinks an ordinary ball, but for the boy, it's not an ordinary ball. It's not an ordinary ball. But why it's not an ordinary ball? Because his childhood memories, all his memories is associated with this ball. That's why now he's so sad, he's so grief. Yeah, the poet personifies the ball as human beings. That's why the ball merrily bouncing. It seems to us that the ball itself merrily bouncing and is going to the water. So here, the poetic device personification, the poet personifies here the ball. Okay. So इस जगह मैं ये कहना चाहता हूँ कि फॉर फर्स्ट फ्यू लाइन्स जो है, ये फ्यू लाइन्स में अपने रीडर्स को क्वेश्चन पूछ रहा है कि जब जो लड़का है उनका बॉल जब रोलिंग होके उनके पास से बाउंसिंग होके हैप्पीली जब वाटर में जाकर गिर गया, तो इस जगह पे ये जो बॉय है बॉय को क्या करना चाहिए? तो दिस इज एन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन to the readers. Next line में देखिए, no use to say, oh, there are other balls. An ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down all his young days into the harbor where his ball went. इस जगह पे ये जो line है, ये सब line के माध्यम से but कुछ time सोचने के बाद उनके दिमाग में यह आया कि ये जो बॉय है अपना बॉल जो खो चुके हैं, इनको कंसोल कराने के लिए मैं ये कहूँ कि ओह द अदर बॉल, दूसरा बॉल खरीद सकते हैं. तो इन दिस लाइन द पोएट थिंक्स फॉर अ मोमेंट दैट ही ऑट टू कंसोल द बॉय हु हैज लॉस्ट हिज बॉल बाय टेलिंग हिम दैट देयर विल बी अदर बॉल्स जस्ट लाइक दैट one that he will come across sooner or later. But कुछ समय के बाद उनके दिमाग में ये आया कि he understand that such false consolation will not make the boy feel any better. That at the beginning time he thought to console the boy. Few time later he thinks कि ये जो कंसोलेशन है मेरा, वो जो बच्चा को मैं कंसोल करना चाहता हूँ, ये एक फॉल्स कंसोलेशन है, ये ज़्यादा टाइम तक नहीं रुकेगा. ए फीलिंग ऑफ ग्रीफ हैज कम ओवर द बॉय एज ही लॉस्ट द बॉल. ही स्टैंड्स वेरी स्ट्रेट फॉर सम टाइम एंड देन स्टेयर्स शिवरिंग ऑल ओवर. ही वॉच्ड द बॉल गो टू द हार्बर एंड डाउन द वाटर. ही फील्स दैट हिज चाइल्डहुड has also taken the same route away from him. देखो association कैसा है कि अपना जो childhood है, as he lost the ball, in the same way he thoughts, he stands rigid, trembling on the time. He gazed at the ball, कि how the ball fall on the water. At the same time, ball के साथ साथ अपना जो
चाइल्डहुड मेमोरीज है, चाइल्डहुड मेमोरीज भी कैसे उस वाटर में जाके गिर गया। माने एट द सेम टाइम एज ही लॉस्ट द बॉल ही लॉस्ट हिज चाइल्डहुड मेमोरीज। दैट्स व्हाई द पोएट थिंग्स कि कंसोल करना मैं चाहता हूँ, उनको कंसोल करेंगे, लेकिन कुछ समय के बाद सोचे कि जो मैं कंसोल करना चाहता हूँ ये फॉल्स कंसोलेशन होगा। क्यों? क्योंकि बच्चा इस जगह पे जो बॉय है अपना सिर्फ बॉल को ही नहीं खुआ है, इसके साथ साथ में अपना जो चाइल्डहुड मेमोरीज है, बहुत सारा मेमोरीज जो उस बॉल के साथ एसोसिएट था, वो सब चीज़ को भी खो चुका है। इस कारण इस जगह पे पोएट ने सोचा क्या कि ये जो बॉय है इनको सॉलिट्यूड में रहने दे, गिविंग हिम ए टाइम टू परचेज अनदर बॉल विल नॉट होल्ड एनी वैल्यू फॉर हिम। किसी भी तरह का इस जगह में वैल्यू नहीं रहेगा, दूसरा बॉल अगर खरीद के देंगे तो किसी भी तरह का वैल्यू नहीं रहेगा, ये पॉइंट के दिमाग में आए। तो इस जगह में देखो कि एन अल्टीमेट शेकिंग ग्रिप फिक्स द बॉय व्हेन ही लॉस्ट द बॉल। अल्टीमेट शेकिंग ग्रिप मतलब ग्रिप ऐसे उनके अंदर आ गया कि फिक्स हो गया, वो स्टैंड रिजिडली स्टैंड हो गया, खड़ा रह गया और अंदर से ट्रेमलिंग आ रहा था। और स्टेयरिंग डाउन ऑल हिज यंग डेज, स्टेयरिंग डाउन स्टेयर माने गेज्ड, एक दृष्टि में देखते रहना, क्या देख रहा था? ऑल हिज यंग डेज इनटू द हार्बर वेयर हिज बॉल वेंट। जो यंग डेज है वो जो इतना सारा मेमोरीज है, मेमोरीज कैसे बॉल के साथ साथ उस हार्बर के मीन्स इस जगह पे उस वाटर में जाकर गिर गया, उस वाटर में जाके हो गया, ये चीज सोचते हुए उनके अंदर ग्रीफ आया था, उनके अंदर ये ट्रेमलिंग आ रहा था। दैट्स व्हाई ही वाज स्टेयरिंग, दैट्स व्हाई ही वाज गेजिंग द हार्बर, गेजिंग हाउ द बॉल फॉल इन द वाटर। आई वुडंट इंट्रूड ऑन हिम ए डाइम, अनदर बॉल इज वर्थलेस। नाउ ही सेंसेस फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी इन ए वर्ल्ड ऑफ पोजेशंस। पीपल विल टेक बॉल्स, balls will be lost always, little boy, and no one buys a ball back, money is external। इस जगह पे पोएट एट फर्स्ट इंट्रूड करना चाह रहे थे, कॉन्सुलेट करना चाह रहे थे, बट बाद में ही सोचा कि इस जगह में अगर मैं इंटरफेयर करूँ, वो बच्चा जो है बच्चा को अगर कॉन्सुलेट करूँ, कंसोल करूँ, तो ये सही नहीं रहेगा। दिस इज द फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी। इस कारण वो इस जगह पे इंटरफेयर नहीं करना चाह रहे थे पोएट, कि अपना जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी को सेंस करने दो, इस कारण वो नहीं इंट्रूड कर रहे थे। इसके बाद देखो कि इन ए वर्ल्ड ऑफ पोजीशन, इन ए वर्ल्ड ऑफ पोजीशन इस जगह हम क्या बता रहे हैं, देखो कि पोएट टेल्स अस दैट द लिटिल बॉय इज अंडरगोइंग ए ट्रांसफॉर्मेशन, एक चेंजेस एक ट्रांसफॉर्मेशन उनके अंदर आ रहा है। ही जस्ट नाउ कमिंग टू द रियलाइजेशन दैट द बॉल वॉज हिज रेस्पॉन्सिबिलिटी एज मैनी थिंग्स विल बी आफ्टर दिस। ये सुनो, बहुत ही बड़ा एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है इन फ्यूचर लाइफ, और ज़्यादा रेस्पॉन्सिबिलिटी इनको लेना पड़ेगा। दैट्स वाई दिस इज द फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये फर्स्ट रेस्पॉन्सिबिलिटी को सेंस करने के लिए दे रहा है। और ये जो वर्ल्ड है, ये वर्ल्ड में क्या होता है कि एवरीथिंग यू ओन इज योर रेस्पॉन्सिबिलिटी एंड यू मस्ट कीप दोज थिंग्स सेफ, हाउएवर नथिंग यू ओन विल बी योर फॉर एवर, अदर पीपल विल टेक अवे फ्रॉम द बॉल। मनी जो है इस जगह पे, मनी एक्सटर्नल है, मनी इज एक्सटर्नल, मनी एक्सटर्नल इसका मतलब क्या होता है कि इट कैन नॉट बाय यू इनर पीस। हम लोगों के अंदर, ह्यूमन बीइंग के अंदर जो इनर पीस होता है, ये मनी के द्वारा नहीं होगा, पैसा के द्वारा नहीं होगा, संभव नहीं है। हम लोगों का जो रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी हम लोगों को सोचना चाहिए क्या क्या रेस्पॉन्सिबिलिटी हम लोगों को दिया गया है, क्या डिपिक्ट किया गया है, ये सब रेस्पॉन्सिबिलिटी को कैसे में निभाए, ये रेस्पॉन्सिबिलिटी को सही से हम लोगों को निभाना पड़ेगा। विद द मनी यू कैन बाय एवरीथिंग बट कांट पीस, जो पीस है पीस नहीं खरीद सकते। दैट्स व्हाई हियर द पोएट यूजेस द फ्रेज मनी इज एक्सटर्नल।
हियर द बॉल इज ए सिम्बल फॉर ऑल द वंस पोजिशंस, है कि नहीं? कि बॉल जो है, बॉल सिर्फ पार्टिकुलर एक पोजिशन नहीं है, मेरा जो प्रॉपर्टी है, माने इफ यू इमेजिन, एक्चुअली नॉट इमेजिनेशन, इट्स रियलिटी। इन रियलिटी क्या होता है कि मेरे पास एक मोबाइल है, मेरे पास एक किताब है, मेरे पास एक बॉल है, जैसे ये जो बॉय है, ये बॉय के पास एक बॉल है, ये उनके अंदर, ये उनका क्या है, पोजिशन है, अपना पोजिशन को खो रहा है। इसका मतलब क्या है, इसके पास अगर दूसरा भी पोजिशन रहेगा परहैप्स ये खो सकता है। दैट्स वाई ये जो अपना जो बॉल है, बॉल खो रहा है, इसमें इनको दुख हो रहा है, तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी है, उनके अंदर ये ट्रांसफॉर्मेशन आना चाहिए कि कोई भी चीज़ अगर आदमी खोते हैं तो कैसे दुखी हो जाता है, कैसे ग्रीप अंदर आ जाता है, कैसे स्ट्रेस हो जाता है, कैसे एक ट्रेमलिंग आ जाता है। तो फ्यूचर लाइफ में इनको काम आएगा कि अपना जो पोजीशन है सही जगह पे रखे, माने सेफ रखे कि ना खोए। इस लाइन में और भी बता रहा है कि द पोएट सेज इट सर्टेनली लूज देम वन डे एंड दैट दे कैनॉट बी इजीली रिप्लेस्ड। ये सुन लो कि इफ यू लूज योर प्रॉपर्टी, योर पोजीशन ऑन द टाइम, इट्स नॉट एन इजी वर्क फॉर यू टू रिप्लेस दोज पोजीशन। अपना जो पोजीशन है, अपना जो प्रॉपर्टीज है, अपना प्रॉपर्टीज अगर खो दोगे तो उतना आसान नहीं है उसको रिप्लेस करना। तो ये सब लाइन में बेसिकली यही चीज बता रहा है कि ये बच्चा के अंदर ये फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है। पोएट सोच रहे थे पहले कि इनको कंसोल करे, लेकिन बाद में ये सोचा कि नहीं, ये जो है ये फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उनके अंदर ये ट्रांसफॉर्मेशन अब आना चाहिए कि अपना जो पोजीशन है, अपना पोजीशन को कैसे सही सलामत सेफली रख पाए। पीपल विल टेक बॉल्स, बॉल विल बी लॉस्ट ऑलवेज। आज ये बच्चा का बॉल खो गया है, पोएट अगर दूसरा बॉल खरीद के देंगे तो वो बॉल भी ये खो सकता है, और ये बॉल अगर वो खुद खरीद लेंगे अपने पैसा से, अपने मतलब कमाए हुआ पैसा से अगर खरीद लेंगे, तो एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आ जाएगा कि ये मेरा पोजीशन है, इसको कैसे सेफ रखना है। इस कारण कह रहा है कि ये बॉय को दूसरा किसी ने बॉल खरीद के नहीं देगा, ये खुद अगर खरीद के लेगा तो इनके अंदर ये ट्रांसफॉर्मेशन आना चाहिए कि रेस्पॉन्सिबिलिटी बना रहेगा कि अपना जो प्रॉपर्टी है, अपना जो पोजीशन है, इसको सही सलामत रखे। और एक चीज बता रहा है कि मनी इज एक्सटर्नल, मनी एक्सटर्नल है, मनी के द्वारा आप पीस नहीं खरीद सकते। सो फर्स्ट 10 लाइन में पोएट क्या कहना चाह रहा है, बेसिकली देखो कि एट द बिगिनिंग ऑफ द पोएम पोएट आस्क्स ए क्वेश्चन टुवर्ड्स हिज रीडर, कि आज ये जो बॉय है, अपना बॉल जिसमें अपना मेमोरी, चाइल्डहुड मेमोरीज लगा हुआ है, वो बॉल को कैसे खो चुके हैं, कहाँ पर, हर बार में कैसे बॉल मेरिली बाउंसिंग होते हुए वाटर में जाके गिर गए। तो ये क्वेश्चन है टुवर्ड्स द रीडर कि ये जो बॉय है इनको क्या करना चाहिए। एट फर्स्ट पोएट सोचे थे कि दूसरा एक बॉल खरीद के ये बच्चा को दे देंगे, मैंने बच्चा को कंसोल करने के लिए, क्योंकि बच्चा जब अपना बॉल खो चुके थे तो बहुत ही दुखी था, तो उस बच्चा को कंसोल करने के लिए सोचे थे कि एक दूसरा बॉल खरीद के दे देंगे। नेक्स्टली पोएट के अंदर ये आया, ये समझ आया कि अगर ये बच्चा को मैं दूसरा बॉल खरीद के दे देंगे तो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, अपना जो प्रॉपर्टी है, अपना प्रॉपर्टी को खोने के बाद जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होना चाहिए कि दूसरा जो मेरे पास रहेगा प्रॉपर्टी, वो प्रॉपर्टी को हम नहीं खोएंगे, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके अंदर आना चाहिए। दैट्स व्हाई पोएट ने सोचा कि नहीं, आप इस जगह पे मैं दूसरा बॉल अगर खरीद के देंगे तो उनके अंदर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जागरूक नहीं होगा, इस कारण वो खरीद के नहीं दिए थे, वो सिर्फ ऑब्जर्व कर रहे थे कि बच्चा के अंदर कैसे ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है। अभी वो रिजिड है, स्टेयरिंग टुवर्ड्स द बॉल, वेयर
विद द बॉल ऑल हिज चाइल्डहुड मेमोरीज गोज इन टू द वाटर. ये चीज ऑब्जर्व कर रहे थे, ये भी साथ साथ में ऑब्जर्व कर रहे थे कि कैसे बच्चा के अंदर ट्रांसफॉर्मेशन आ रहा है, कैसे रेस्पॉन्सिबिलिटी ग्रो कर रहा है, बिल्डअप कर रहा है ये चीज. और एक चीज इस जगह में बता रहा है कि ये जो वर्ल्ड है, वर्ल्ड ऑफ पोजिशन है, इस जगह में अपना अपना जो पोजिशन है इसको सेफली रखना चाहिए. और ये जो मानी है, मानी एक्सटर्नल है, मानी के द्वारा हम लोग पीस नहीं खरीद सकते हैं. आज में अगर एक बॉल खरीद के इस बच्चा को दे दिया, दूसरा दिन ये फिर खो सकते हैं. इस कारण ये उनके अंदर ये रेस्पॉन्सिबिलिटी बिल्डअप कराने के लिए पोएट ने खरीद के नहीं दिया था. ओके, तो आज इतना दूर तक ही रहने दो, कल फिर एक नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे पार्ट टू. इसका पार्ट टू में बाकी जो टेंथ लाइन है वो 10 लाइन के बारे में डिस्कशन करेंगे. एक ही बार में पूरा पोएम को डिस्कशन कर देंगे तो आप लोगों को समझने के लिए थोड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा. ओके, तो थैंक्स ए लॉट. आप लोग थोड़ा इस पोएम को पढ़िए, ये वीडियो को लास्ट तक देखिए तो समझ में आएगा. ओके,